नमस्कार, आप तक न्यूज में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत। सबसे पहले देखते हैं आज की ताजा खबरें। धनगर समाज का विश्वासघात मोर्चा 23 को पत्र परिषद में दी जानकारी। रेलवे स्टेशन के लॉकर से उड़ाए 3,61,000, घटना से मचा हड़कंप। तुअर खरीदी की बकाया राशि देने की मांग, मुख्यमंत्री को भिजवाया ज्ञापन। जिलाधिकारी देशमुख का मुंबई तबादला, गुल्हाने होंगे नए जिलाधिकारी। सार्वजनिक ग्रंथालय की मांग पूरी करे, जिलाधिकारी को सौंपा ज्ञापन। और कैंडल मार्च निकालकर शहीदों को अर्पित की श्रद्धांजलि। अब देखते हैं समाचार विस्तार से। 2014 के चुनाव में युति ने धनगर समाज को लिखित रूप से वादा किया था कि सत्ता में आते ही उन्हें एसटी प्रवर्ग में आरक्षण देंगे। सत्ता में आते ही वादा भूल गए, इसलिए आगामी 7 दिनों में सरकार विशेष बैठक बुलाकर यह आरक्षण देती है तो ठीक है, अन्यथा सरकार के खिलाफ वोट देकर उन्हें सबक सिखाएंगे। यह जानकारी डॉक्टर संदीप धवने ने बुधवार को दी। वे विश्राम भवन में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में बोल रहे थे। डॉक्टर धवने ने बताया कि राज्य में 1.5 करोड़ धनगर समाज है। कुल मतदाताओं ने 13% इनकी संख्या है। अगर यह सरकार ऐसा नहीं करती है तो इस सरकार को गिराने में कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे। इसके लिए 23 फरवरी को स्थानीय LIC चौक में समाज का विश्वासघात मोर्चा निकलने जा रहा है। इस समाज के महादेव जानकर मंत्री है और सांसद महात्मे को राज्यसभा में लिया गया है, मगर यह दोनों भी समाज के लिए वहां मुंह नहीं खोलते। डॉक्टर धवने ने कहा कि 60 वर्षों से ऐसे लोगों के कारण समाज का विकास नहीं हो रहा है। केंद्र में धनगर को OBC, अन्य राज्यों में ST व SC, तो महाराष्ट्र में NT का आरक्षण दिया गया है। इस प्रकार 4 प्रवर्गों में उन्हें बांटा गया है। यवतमाल वाशिम लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में कुल 2 लाख मतदाता इस समाज के होने का दावा भी किया गया। इस संवाददाता सम्मेलन में अविनाश जानकर, वसंत ढोके, कृष्णराव कांबले, अनिल पारखे आदि उपस्थित थे। धनगर समाजाचा 23 फेब्रुवारी 2019ला शनिवारी मोर्चा निघणार आहे। या मोर्चाचं स्वरूप म्हणजे हा LIC स्क्वेअरमधून निघणार आहे, जिल्हा कलेक्टर ऑफिस जवळून, आणि तो पूर्ण मेन लाईनमधून फिरून बाबासाहेब आंबेडकरांच्या पुतळ्याजवळ म्हणजे संविधान चौकात त्याची सांगता होईल। विश्वासघात, आरक्षणाच्या विश्वासघाताचा आक्रोश आंदोलनाचा मोर्चा असणार आहे। आणि याच्यामध्ये आरक्षणाचा जो प्रलंबित झालेला आहे प्रश्न, चराईचा प्रश्न, अहिल्यादेवी होळकर सोलापूर युनिव्हर्सिटीचं नाव घोषित करून त्याच्यावर प्रत्यक्ष कारवाई केली नाही, आणि हा सर्व आक्रोश धनगर समाजामध्ये आहे, आणि तोच आक्रोश सर्व जनतेला माहीत पडू द्यायचा आहे आणि सरकारपर्यंत त्याची माहिती पडू द्यायसाठी हा आक्रोश मोर्चा काढणार है। स्थानीय दारवा मार्ग स्थित यवतमाल रेलवे स्टेशन में मंगलवार की रात से बुधवार तड़के के बीच गेट का ताला तोड़कर लॉकर से 3,61,000 रुपए अज्ञात आरोपी ले उड़े, जिससे खलबली मच गई। पहली बार रेलवे स्टेशन के आरक्षण टिकट की राशि को निशाना बना गया है। जानकारी के अनुसार 19 फरवरी की रात अज्ञात चोरों ने रेलवे स्टेशन को निशाना बनाते हुए स्टेशन का गेट तोड़कर भीतर प्रवेश कर कैश काउंटर के शीशा व सामग्री की तोड़फोड़ कर काउंटर में रखे 1,000 व लॉकर में रखे तकरीबन 3,60,000 रुपए चुरा ले गए। घटना की जानकारी मिलते ही अवधूतवाड़ी पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर जांच शुरू कर दी, जिसके बाद फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट ने घटनास्थल से उंगलियों के निशान लिए। साथ ही डॉग स्क्वाड द्वारा चोरों को खोजने का प्रयास किया गया, लेकिन घटनास्थल से कुछ ही दूरी पर डॉग स्क्वाड जाकर रुक गया। जहां पर यह डॉग रुका था वहां पर 4 पहिया वाहन के टायर के निशान दिखाई दिए, जिससे पुलिस ने अनुमान लगाया है कि चोर 4 पहिया वाहन लेकर आए थे। चोरी करने के बाद उसी वाहन में सवार होकर भाग गए, जिसके कारण डॉग सामने नहीं जा पाया।
इस मामले की जांच अवधूतवाड़ी पुलिस कर रही है। तुअर खरीदी की बकाया राशि की मांग को लेकर बुधवार को शहर के तिरंगा चौक में खरीदी बिक्री संघ के अध्यक्ष व संचालक की ओर से धरना आंदोलन कर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। इस समय ख.वी. संघ के प्रवीण देशमुख, प्रफुल्ल मानकर, शेषराव कालेकर, श्रीकांत कापसे, मिलिंद इंगोले, गजानन गंगमवार, मारुतराव सुरोशे, दिनेश गोगरकर, नरेंद्र कोबे, बालू दरने, श्याम जगताप, मनोहरराव बुरेवार, राजू कोठारी, रंजित रंगारी, नरेंद्र डगवार, प्रकाश नागतोड़े, महेंद्र धुरडे, संजय इंगले आदि उपस्थित थे। प्रशासन ने 2016-17 व 17-18 में जिले के किसानों ने खरीदी बिक्री संघ की ओर से तुअर, सोयाबीन, चना की बिक्री की थी, मगर उनके पैसे अभी भी बकाया होने से बकाया राशि किसानों को देने की मांग खरीदी बिक्री संघ से की गई। किसानों से तुअर खरीदी करने के बाद कई महीने तक खरीदी गई तुअर केंद्र पर पड़ी रहती है, इसलिए बाजार समिति में पड़ी तुअर की जिम्मेदारी खरीदी बिक्री संघ के पास न रखकर डीएमओ कार्यालय को देने की मांग की गई। खरीदी बिक्री संघ से तुअर शासकीय गोदाम में ले जाते समय लगने वाला समय और सावधानी पूर्वक नहीं ले जाने से होने वाली समस्या की जिम्मेदारी संबंधित यातायात की होनी चाहिए। सरकार की ओर से 2016-17 व 17-18 में सोयाबीन, चना, तुअर की खरीदी में खरीदी बिक्री संघ का कमीशन और अनुषंगीय खर्च लगभग 5 करोड़ रुपए बकाया है। इससे खरीदी बिक्री संघ की आर्थिक स्थिति डगमगा गई है। कर्मचारियों का वेतन बीते कई महीनों से बाकी है। सरकार ने NEML नामक कंपनी को ऑनलाइन करने का काम सौंपा था। इस कंपनी में लगी आग से कई किसानों के ऑनलाइन रिकॉर्ड जल गए। किसानों का अनुदान खरीदी बिक्री संघ के पास होने से रिकॉर्ड से संबंधित किसानों की राशि देने की मांग की गई। इस मांग को लेकर 19 जनवरी को जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। तब जिलाधिकारी ने कार्यालय संचालक मार्केटिंग फेडरेशन से बात की थी। मार्केटिंग फेडरेशन ने 8 दिनों के भीतर यह राशि देने की बात कही थी, मगर बकाया राशि नहीं मिली। खरेदी संघाचे आणि शेतकऱ्यांच्या दृष्टीने तुरीची जी खरेदी झालेली आहे त्याचं कमिशन अद्याप पावतो मिळालेलं नाही आहे, ते त्वरित मिळावं अशी यासाठी आम्ही उपोषण इथे सुरू केलेलं आहे। तसंच बाकीचे अनुषंगिक काही आम्हाला मिळणार आहे आणि ही खरेदीसुद्धा सुरू झालीच पाहिजे। नवीन तूर खरेदीसुद्धा चालू झाली पाहिजे, या दृष्टीने सर्व आमचे खरेदी संघाचे प्रतिनिधी आहेत आणि कृषी बाजार समितीचे आलेले आहेत। शेतकऱ्याचं परत नोंदणी सुरू झाली पाहिजे। आज तुरीचे भाव पडलेले आहे, जे शासनाची खरेदी नसल्यामुळे तूर शेतकऱ्याला कमी भावात विकावं लागून राहिले आणि चना परत चण्याचे पैसे मिळालेले नाही। अजून जे अनुदान जाहीर झालं होतं ते सुद्धा बऱ्याचशा तालुक्यात अजून जमा झालेलं नाही आहे। तर हा सर्व खर्च जमा करायला पाहिजे आणि नोंदणी सुरू व्हायला पाहिजे। अब लेते एक छोटा सा ब्रेक, देखते रहिए अब तक न्यूज। यवतमाल शहर के बीचों बीच पांढरकवड़ा रोड स्थित जिंद्रान नगर सभी सुविधाओं से परिपूर्ण जिंद्रान नगर आकर्षक और मनमोहक बंगले, सेमी बंगले, डीलक्स बंगले, जहां आपको मिलेगा आपका प्यारा घर आपके मुताबिक। जिंद्रान नगर में निसर्गरम्य वातावरण, बच्चों के मनोरंजन के लिए भरपूर खिलौने, सभी के स्वास्थ्य और तंदुरुस्ती के लिए सुंदर बगीचे की व्यवस्था, रोड के दोनों साइड और चौराहे पर आकर्षक पुल कॉर्नर, संपूर्ण परिसर में पक्के डांबर के रास्ते, भरपूर रोशनी के लिए स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था, ईश्वर की प्रार्थना के लिए विशेष इबादत गाह, 18 मीटर का डीपी रोड, आने जाने के लिए 11 पक्के डामरी रास्ते, जिंद्रान नगर के शुरू में भव्य और आकर्षक प्रवेश द्वार, खरीदारों के लिए खुश खबर, लोन सुविधा उपलब्ध। जिंद्रान नगर में 24 घंटे भरपूर पानी की सुविधा। संपर्क आप तक न्यूज कार्यालय, विवेकानंद स्कूल के पास, बब्बी पहलवान चौक, यवतमाल। आप तक न्यूज में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जिलाधिकारी डॉक्टर राजेश देशमुख का तबादला बुधवार दोपहर मुंबई में किया गया। उनके स्थान पर नए जिलाधिकारी के रूप में वर्धा जिला परिषद के CEO अजय गुल्हाने को नियुक्त किया गया है। जानकारी के अनुसार जिलाधिकारी देशमुख मुंबई में मीटिंग होने के कारण बुधवार को ही रवाना हुए थे।
वहीं गुल्हाने को भेजे गए पत्र में नागपुर के आयुक्त की सलाह से किसी सश्रम अधिकारी को पदभार सौंपकर नया पदभार ग्रहण करने के निर्देश दिए गए। सरकार द्वारा मान्य सार्वजनिक ग्रंथालय की लंबित मांग को पूर्ण करने की मांग को लेकर बुधवार को तिरंगा चौक में आंदोलन कर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। इस समय डॉक्टर अशोक फुटाने, विठ्ठलनाथ डवले, विनोद देशपांडे, दिलीप कावले, मनोज रनखाम, सचिन निपलवार राउत आदि उपस्थित थे। सार्वजनिक ग्रंथालय के कर्मचारियों को 2012 में बकाया 50% परीक्षण अनुदान को बढ़ाकर 3 गुना किए जाने, वेतन के बराबर अनुदान बढ़ाने जाने समेत अन्य मांगे रखी। इन मांगों को लेकर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। ची मागणी आहे की 50% वाढ देऊन त्या एकूण अनुदानाच्या वाढलेल्या अनुदानाच्या तिप्पट अनुदान वाढ झाली पाहिजे, जेणेकरून आमच्या कर्मचाऱ्यांना आणि आमच्या वाचनालय चालवण्याच्या दृष्टीने आमच्या पदाधिकाऱ्यांना त्याचा फायदा होऊ शकेल। त्याचबरोबर आमची दुसरी एक मागणी आहे की आमचे हे वाचनालयामध्ये काम करणारे जे काही प्रतिनिधी आहे म्हणजे कर्मचारी आहेत यांच्यासाठी कुठल्याही वेतनाचं अशी कुठलं वेतन द्यावं याबाबत निर्णय नाही आहे, कुठलंही ठरवून दिलं गेलं नाही, फिक्स पे वगैरे काही नाही आहे, म्हणून त्यांना एक वेतन श्रेणी देण्यात यावी आणि नाहीत तर किमान त्यांना एक फिक्स पे असं ठराविक पगार दिलाच पाहिजे असं काहीतरी शासनाने निर्णय घ्यावा। त्याचबरोबर त्यांच्या सेवा शर्ती आणि त्यांच्या कामाचे बाबतचे जे नियम आहेत हे सुद्धा शासनाने ठरवावे असं आमचं म्हणणं आहे। कश्मीर के पुलवामा में आतंकी हमले में 42 भारतीय जवान शहीद हुए, जिसमें बुल्ढाना जिले के संजय राजपूत व नितिन राठौड़ यह 2 जवान शहीद हुए। इन सभी शहीद हुए जवानों को शिक्षण विभाग की ओर से मशाल और कैंडल मार्च का आयोजन किया गया था। इस कैंडल मार्च में खामगांव के माध्यमिक उच्च माध्यमिक शाला, जिला परिषद, नगर परिषद के 500 से 600 शिक्षक शिक्षिका, मुख्याध्यापक, प्राचार्य अपने परिवार सहित सहभागी हुए थे। इसमें मुस्लिम समाज के शिक्षक और शिक्षिका भी सहभागी हुए। यह कैंडल मार्च उपविभागीय अधिकारी के कार्यालय के सामने से शुरू होकर टॉवर चौक, मोहन चौक मुख्य रास्ते से होते हुए गांधी बगीचे में इस मार्च का सभा में रूपांतर हुआ। सभी ने अपने हाथों में लाई मोमबत्तियों को शहीदों के फोटो के समक्ष लगाए और पुष्प अर्पित किए। इस अवसर पर शिक्षकों द्वारा 1 लाख रुपए निधि देना तय किया। राष्ट्रगीत में समापन किया गया, ऐसी जानकारी खामगांव तालुका उप मुख्याध्यापक संघ के अध्यक्ष डॉक्टर PR उपरवट और गट शिक्षणाधिकारी गजानन गायकवाड़ ने दी है। आप तक न्यूज खामगांव प्रतिनिधि फारूक सर की रिपोर्ट। आइए फिर से नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। धनगर समाज का विश्वासघात मोर्चा 23 को, पत्र परिषद में दी जानकारी। रेलवे स्टेशन के लॉकर से उड़ाए 3,61,000, घटना से मचा हड़कंप। तुअर खरीदी की बकाया राशि देने की मांग, मुख्यमंत्री को भिजवाया ज्ञापन। जिलाधिकारी देशमुख का मुंबई तबादला, गुल्हाने होंगे नए जिलाधिकारी। सार्वजनिक ग्रंथालय की मांग पूरी करे, जिलाधिकारी को सौंपा ज्ञापन। और कैंडल मार्च निकालकर शहीदों को अर्पित की श्रद्धांजलि। इसी के साथ आज के समाचार समाप्त हुए। फिर से हाजिर होंगे आपके अपने आप तक न्यूज पर। नमस्कार। जुल्म के खिलाफ इंसाफ की गुहार लगा रहे मजलूमों की पहुंचाने आवाज आ रहे हैं आप तक। शहर की हर हरकत पर नजर है। अगर भ्रष्टाचार को उजागर करने की आप में हिम्मत है तो आ रहे हैं आप तक। हॉस्पिटल, गांव हो या जंगल, स्कूल हो या कॉलेज, या फिर हो पुलिस स्टेशन, तहसील हो या कलेक्टर ऑफिस, और फिर क्यों ना हो नगर परिषद
सभी की है आज की आवाज। मुझे इंसाफ चाहिए, तो आ रहे हैं हम आप तक। हमेशा आप देखते रहिए आप तक, क्योंकि उस पर मैं आती हूँ रोज रोज। सो आप जरूर देखिए आप तक न्यूज के साथ। आप तक न्यूज यवतमाल, बोरुंडिया कॉम्प्लेक्स, विवेकानंद विद्यालय के पास यवतमाल। समाचार एवं विज्ञापन के लिए इन नंबरों पर संपर्क करें 9850353756, 9370994760।